So basically, I want to ask one thing, that is media not yet made up us big news for so many days. Was it difficult on the part of media to exhibit Dondia Kheda, or now they speak about the finding of gold and all that? Not at all. In fact, days, crores of men, days are wasted. You see, if gold emerges from that eventually, then we will know, and at that time you cover it. But you know, in anticipation of a possibility or remote possibility that enormous quantities of gold will finally be dug out of that place, you waste so much of human time. Basically, we have to calculate what are we giving you in terms of your time that you are giving us, value for time. We did not give you value for time in Dondia Kheda. We just used your sort of tendency of watching a tamasha, and we earned our TRPs and our money. There was more thing, some things which have happened, and media is still showing. Today also, I was in the morning, I was seeing the TV, all the TV, GTV, Aztag, everyone was forcing for one thing, to show about what happened yesterday in the Delhi Parliament. Is it ethical on the part of media or to show all the other news which are important? Is Delhi the only place in media which is to be covered in our case? We reside in Ghaziabad, or it should be covered throughout the India to show the what is happening in India, not in Delhi itself? Exactly. You see, the majority of our population is being neglected by the media because, after all, who does the media want to show? Where is its financial interests lie? So we focus first on the urban centers, because that is where the TRPs come from. I mean, the TRPs are, first of all, TRP is not a scientific thing. Even if it was scientific, it is calculated only in large cities. So the result is that we never show you, I mean, have you ever seen a story that the Food Corporation of India has not opened a procurement center in this rural area, as a result of which the farmer who has been promised by the government that we will pay you a minimum support price of this much for either your wheat or paddy, is not able to sell it to the government because the Food Corporation of India has not opened a center to procure it. So the result is he is forced to go to the aarti and sell it for a little less than the procurement price promised by the government, minimum support price promised by the government, and the difference between the price promised by the government and the price at which the farmer has to sell, the loss at which the farmer has to sell, this difference is shared between the aarti and the Food Corporation of India fellow. You never see a story like this. So a large part of India is neglected consciously and intentionally, which we should not do, but we are doing, we are committing this sin and this crime. Hi, good evening everyone. My name is Priyavrat Basak, and I would like to ask Mr. Ravunchi a question, that why generally media doesn't follow any protocols? Protocol? Yes. Why? This is kind of unethical, right? Exactly. And this is ethics and values conference. So I would like to ask the question, why? Well, you see, two reasons. One, देखिए आप किसी को भी जब बेलगाम छोड़ देते हैं ना, जैसे कि जब दुर्योधन को ये दिखाई दिया कि मैंने पांचों पांडव जीत लिए, उनका पूरा राजपाट जीत लिया, उनकी पत्नी भी जीत ली, तो उसने क्या कहा? उसने कहा कि हालांकि मेरे दादाजी, मेरे पिताजी, मेरे गुरु कृपाचार्य, विदुर और पांडव यहीं बैठे हुए हैं, इन सबके सामने द्रौपदी को यहां लेके आओ और डिसरोब कर दो। तो आप जब बेलगाम हो जाते हैं तो उसके बाद, और एंड अनफॉर्चुनेटली व्हाट हैपेंड, एक्सेप्ट फॉर विदुर नो वन स्पोक अप। मतलब भीष्म पितामह तो चलिए प्रतिज्ञा से बधे थे, द्रोणाचार्य को क्या हो गया था, कृपाचार्य को क्या हो गया था, धृतराष्ट्र को क्या हो गया था, सो एक्सेप्ट फॉर भीम एंड एक्सेप्ट फॉर विदुर नो वन स्पोक अप। हमारा भी ये डी जनरेशन शुरू हुआ है, तो कलयुग से पहले शुरू हो गया था, वो तो द्वापर युग था, तभी तो शुरू हो गया था हमारा डी जनरेशन। तो कहने का मतलब ये कि इवन व्हेन यू आर अ म्यूट स्पेक्टेटर टू अ सिन बीइंग कमिटेड, तो हम बेलगाम हैं इसलिए हम ये बदतमीजी कर पा रहे हैं। ये
मतलब एक तो देखिए जो मिस्टर मल्होत्रा ने जो बात कही वो बहुत बुनियादी बात है कि आपका कैरेक्टर तो 6 साल के अंदर अंदर अ मेजर पार्ट ऑफ योर कैरेक्टर इज ऑलरेडी फॉर्म्ड, 70% ऑफ योर कैरेक्टर इज ऑलरेडी फॉर्म्ड, संस्कार वो आपको मिल चुके होते हैं ना, तो उसके बाद तो मतलब जो भी आपका एनवायरमेंट है विच इज योर स्कूल कॉलेज और एनीथिंग एल्स मीडिया और व्हाटएवर एल्स वो तो मतलब 30, बट हमारे सारे इंस्टीट्यूशन तो ऐसे हो गए ना, मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को आप पढ़िए ना, वो तो अभी जो प्रेजेंट चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ये भी और पहले वाले भी, ये तो खुद ही कह रहे हैं कि हमारे जुडिशरी के अंदर भी कबाड़ा हुआ है, इतना करप्शन हुआ हुआ है, सुप्रीम कोर्ट तक के अंदर हुआ हुआ है, मतलब आप बैठ के वकील से बात, अगर वकील आपको कुछ दो सौ बैठ के बात कर लीजिए तो कौन से वाले जज सेटिंग हो जाएगी, तो बता देंगे इस बार रिकॉर्डिंग तो कहने का मतलब ये है कि हमारे सारे इंस्टीट्यूशन का कबाड़ा हो गया ना, मतलब देखिए मतलब जुडिशरी मीडिया हमारा एग्जीक्यूटिव हमारा लेजिस्लेचर, तो अब आप बताइए ना कि अब नौबत की आ गई है कि अब वो मतलब मिर्ची का वो उन्होंने कर दिया, अब वहाँ पर घुस गया, वो हॉस्पिटल ले जा रहा है, फिर पता नहीं चाकू भी निकाल लिया किसी ने, निकाल लिया कि नहीं निकाल लिया मुझे पता नहीं, मैं देख तो नहीं पाया आपसे, लेकिन पता लगा चाकू भी कोई लेके गया था उसने निकाल भी लिया और गाड़ भी दिया, तो अब मतलब ये कि इसके बाद तो फिर मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को फ्रिस किया जाए, पहले 2 करोड़ रुपये ले गए तो भी ले गए बिना फ्रिस्किंग के, अब ये मतलब ये सब ले गए ये भी बिना फ्रिस्किंग के ले गए, तो अब मतलब आप मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को फ्रिस करना शुरू करिए, तो ये करेक्टिव मैकेनिज्म्स भी बनते चले जाते हैं अनफॉर्चुनेटली। आई मीन देयर वाज अ टाइम व्हेन when Indira Gandhi was prime minister I could park my car right outside one Safdarjung road right opposite one Safdarjung road there was nobody to stop you you could straight away park your car and walk inside hai na I was a youngster at that time aaj ke din aap 7 rcr ke charon taraf jo hai wo dur dur tak itna khatarnak suraksha ghera hai kyun because Indira Gandhi as prime minister was shot before me asked And would like you to put some light with regard to the political parties who are paying for the news, who are paying for the image building as per their conveniences. How ethical is it, and up to what extent is it into the Indian media context? And sir, the second question is that the follow-up of the news. For example, in the Damini case, we saw a good follow-up of the actual thing that happened, the incident that occurred. And that resulted in people getting punished. But what about the other news? There's no follow-up of the news. So how ethical is it taking the TRP at the time of the incident and after that leaving that news as it is because that is not reaping them benefits? बहुत ही बढ़िया है, वो हो रही है ये बात सच है, पेड न्यूज है ये बात सच है, और वो क्यों हो रही है उसका पार्ट रीजन ये है that the expansion of the television industry has happened in utter disproportion to the expansion of the industry that will fund it, meaning you know business. So, जब ad expenditure में growth नहीं हो रही है और mushrooming of channels जो है वो मतलब बिल्कुल ही बेतहाशा हो जाएंगे, तो naturally you require oxygen to survive, so you'll be deriving that oxygen from somewhere or the other. So you now resort to artificial oxygen, which is funding from political parties, also not only political parties. After all, if the underworld can invest in the movies, do you think that the underworld will be stupid enough to not invest in the media? So when there is someone who is thirsting for money, no matter how and from where it comes, then anyone will, whoever is willing to give the money for whatever interest he has in mind will you know, invest the money. एक तो ये गड़बड़ है ही है, तो बहुत ही सीरियस गड़बड़ है ही है। दूसरा आपका सॉरी दूसरा क्या पॉइंट था आपका? So the follow-up of the news. Follow-up, हाँ। अब दामिनी वाले केस में मतलब दामिनी वाले जितने भी जैसे भी केसेस हुए हैं एवरी टाइम द मीडिया हैज प्लेड अ पॉजिटिव रोल आई सैल्यूट द मीडिया फॉर इट जैसे कि मतलब प्रियदर्शनी मट्टू है या जैसे मनु शर्मा है ना मनु शर्मा वॉज एग्जोनरेटेड by the lower court because all the 109 witnesses had turned hostile. All the 109 witnesses had turned hostile. Can you believe it? There's a very good movie also on that. No one killed Jessica. But then subsequently the media took up the issue and the matter was again taken up by superior judiciary and the criminal Manu Sharma whose father owns several media houses, I mean several channels including India News and News X and what is the name of the channel? His father, Manu Sharma's father owns India News, News X, The Guardian newspaper, he owns several five star hotels etc.
they tried their level best to somehow save Manu Sharma, but he could not be saved and he was sentenced to life. Similarly, media supported also the cause of Nitish Katara, when Nitish Katara was murdered, and D.P. Yadav, with all his might, with all the money, with all the muscle, with all the political clout, whatever, he could not save his son or his nephew, Vishal Vikas Yadav, who would not save him. So, कहने का मतलब ये कि when the media takes up, जैसे ये Shivani Bhatnagar was murdered, Indian Express. The Indian Express kept Shivani Bhatnagar on page one throughout till the conviction of the guilty took place. Indian Express के editor ने फैसला कर लिया कि हम we will not take this off page one. कि मतलब why is nothing happening? Why follow up हुआ? कभी कभी मीडिया भी करती भी है, फॉलोअप करती है, तो जब करती है तो अच्छा काम करती है और इतनी बार अच्छा काम किया है कि आई सैल्यूट द मीडिया फॉर इट. बट आपकी बात सही है कि ज्यादातर केसेस में नहीं करती है, और जब नहीं करती है तो होता क्या है कि फिर तो वही प्रेशर्स हो जाते हैं ना, वही कमिश्नर साहब ने डांट दिया पुलिस वाले को कि मेरा बेटा तुमने कैसे पकड़ लिया, तो पुलिस वाला डर जाता है भैया मुझे सर्वाइव करना है, तो फिर वो छोड़ देता है. तो जहां फॉलोअप नहीं होता है वहां पे फिर इस तरह के प्रेशर्स काम करते हैं. एंड After all, you see, Manu Sharma, if the media had not taken it up, Manu Sharma to exonerate ho gaya tha na. Wohi gaya tha na. Sir, next year we are going incorporate, and when we follow ethical values, when we follow ethical work instead of unethical work, we will suffer. And what is your suggestion? What to do? What to do in this situation? Okay. Dekhi, there are two also for business houses, as business houses. There are business houses which follow ethical practices and are on top of the world. I mean, I can give you some examples. Like Tata's. Tata's mein, matlab, बहुत ही हम ये नहीं कह रहे कि देखिए 24 कैरेट का तो सोना गहना नहीं बनता, बट टाटाज आर अ रोल मॉडल विच कैन बी फॉलोड टू सच ग्रेट सक्सेस. आई मीन दे गॉट ऑल सॉर्ट्स ऑफ बिजनेसेस इन द कंट्री एंड दे आर डूइंग इट सो वेल, दे आर रियली सक्सीडिंग मार्वेलसली. सो इट इज नॉट दैट यू हैव टू परफोर्स बिकम एन एथिकल टू सक्सीड, इट इज नॉट दैट. अनफॉर्चुनेटली व्हाट हैपेंस इज दैट वी समहाउ And who turns into Don Juan Tenorio in the dream sequence, the act 3, which is the best act of this play. There are four acts in the play, but the act 3 is the best act of the play. Uske andar this John Tanner, the protagonist, has turned into Don Juan Tenorio. And there is an argument between him and the devil. So the devil is very persuasive. He's extremely persuasive. Like some of our media men are also. I mean, there is one media man who proclaims to be the devil's advocate himself. Work out the advocate. So, Niklesh. Niklesh wo jo ethics ka, truth ka, honesty ka rasta kathin, durgam hai. It's not, lekin bahut kathin hai dagar panagatki. तो वहां से लेकिन वहां से जब पनघट तक पहुंच जाओगे तो पानी उसी को मिलेगा, मीठा पानी मिलेगा. सो देयरफॉर दैट जर्नी इज डिफिकल्ट, एक आग का दरिया है और क्या डूब के जाना है, समथिंग लाइक दैट. सो बट अगेन एज आई सेड, चॉइस यू गॉट टू मेक अ चॉइस. यू सी अनफॉर्चुनेटली योर रिएक्शन, योर क्वेश्चन कम्स इन बिकॉज द काइंड ऑफ जनरल एनवायरमेंट दैट यू सी द लेसर ethical people in the business prospering. Unfortunately, I have no hesitation saying Ambani's of the world today are prospering more than Tata's and other people. So therefore, wo role model aapke samne Ambani's ke group ka hai, ya us prakar ke group ka hai, log jo short term ke fly by night operators hain. But don't get swayed by that, don't get enchanted or but I can assure you, if you persist, if you follow a path of, which is ethically based on a long-term basis, you'll be more successful. That model is far more sustainable. I'll give you an example of switch watch industry. Switch watch industry, 200-250 saal purani hai.
आज तलक दे फॉलोड स्ट्रिक्ट एथिकल प्रैक्टिसेस, आज तलक उसको नोबडी इन द वर्ल्ड हैज बीन एबल टू शेक अप, ना अमेरिकन्स ना जापानीज़ ना कोई, प्योरली बिकॉज ऑफ एथिकल प्रैक्टिस। कानून या कुछ काम नहीं चलेगा, ये आपकी अपनी मंशा है। सो इट इज एंटायरली वेरी वेरी पर्सनल काइंड ऑफ, एंड यू गॉट टू टेक अ कॉल ऑन दैट। क्वेश्चन इज अबाउट लीव, एनी लास्ट? नरेंद्र मोदी हैज ऑलरेडी बीन गिवन क्लीन चिट बाय सुप्रीम कोर्ट, बट स्टिल मीडिया क्रिटिसाइज हिम फॉर दैट। इज मीडिया पेड फॉर दैट पर्पस बाय अपोजिट पार्टी? देखिए, कभी कभी गलतफहमी हो जाती है, हमको लगता है कि आदमी बहुत ही अच्छा है, और बाद में पता लगता है कि ओहो गलती हो गई भैया, और तब तक तो बहुत देर हो जाती है। तो बी रिमेन ऑब्जेक्टिव, द मीडिया इज पेड नॉट बाय ओनली वन पार्टी बट बाय ऑल, जस्ट एज यू नो ऑल द इंडस्ट्रियलिस्ट गिव मनी टू ऑल द पार्टीज, आई मीन मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्रियलिस्ट गिव ऑल द, सिमिलरली द मीडिया ऑल्सो रिसीव्स मनी फ्रॉम ऑल द पार्टीज। Now, as I earlier, he had written a book on the 1984 riots. So you cannot even accuse him of, you know, siding with either the Congress or the BJP, because he's criticized both. He's criticized the 84 riots in Delhi, and he's criticized the 2000 riots in Gujarat. As far as the clean chit given by the SIT is concerned, please go through the story. And there's a two-page interview of Manoj Mehta as part of the story. It starts from page 36 and goes on to page 52 of the magazine. And it is on the cover. There's a cover story. SIT ने एक भी फॉलो अप क्वेश्चन नहीं पूछा नरेंद्र मोदी से कि एक दंगा हुआ, उस दंगे के अंदर 4:15 दोपहर में दंगा खत्म हो गया, 8:30 नरेंद्र मोदी ने पुलिस वालों से मीटिंग की रिपीटेडली, मतलब आई एम नॉट टॉकिंग ओनली वन दंगा, आई एम टॉकिंग ऑफ रिपीट, मतलब वो ये तो एहसान जाफरी की वाइफ का क्योंकि पिटिशन था, इसलिए इसके ऊपर एक क्लीन चिट दिखाई दे रही है आपको। दैट क्लीन चिट इज ऑल्सो नॉट अ क्लीन चिट, नोबडी इज चैलेंज्ड इट, सो इट्स गॉन स्कॉट फ्री। द फैक्ट इज द एसआईटी डिड नॉट आस्क अ सिंगल फॉलो अप क्वेश्चन, देयर वाज नो काउंटर क्वेश्चन। उसने कहा कि जी देखिए, पहला काम नरेंद्र मोदी ने क्या गलत किया, काम किया नरेंद्र मोदी ने लोगों को भड़काया, मतलब ये प्री प्लान्ड कंस्पिरेसी ऑफ टेरर वगैरह वगैरह। तो भाई एक तरफ आप कह रहे हैं कि जब तक पुलिस की फाइनल रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक हमें कोई कंक्लूजन ड्रॉ करने का अधिकार नहीं, तो फिर जब कंक्लूजन आप ड्रॉ नहीं कर सकते तो फिर आप काहे को कंक्लूजन ड्रॉ कर रहे हैं, और आप ऐसा कंक्लूजन ड्रॉ कर रहे हैं जिससे कि मतलब और भड़के हैं लोग, एक बात। उसके बाद SIT में नरेंद्र मोदी 11 घंटे तक ग्रिल होते हैं, SIT ने एक भी फॉलो अप क्वेश्चन नहीं पूछा, कैन यू बिलीव इट? मतलब उन्होंने कहा कि जी इसकी इन्फॉर्मेशन आपको कब मिली, कल ही, मतलब जिस मान ली गुरुपर्व से कब मिली, जी मुझे तो पुलिस ने जब बताया 8:30 जब पुलिस के साथ मीटिंग हुई तब मिली। तो 4:15 जो खत्म हो गया था दंगा, उसकी सूचना आपको 8:30 रात में मिल रही है, बिकॉज द पुलिस इन्फॉर्म्स यू एट दैट टाइम। सो इफ द पुलिस कमिटेड एन एक्ट ऑफ डिरेक्शन ऑफ ड्यूटी, then you should have at least taken action against that police officer who did not inform you. But it is not possible. I cannot believe that a man who is asking his minister, Amit Shah, who is given the responsibility of Home Department, to constantly call up ATS, matlab anti-terrorist squad ka jo head hai, Singhal, usko phone karke bol raha hai ki batao ye ladki kahan ja rahi hai, kis mall mein ja rahi hai, kis hall mein ja rahi hai, apne boyfriend ke saath mili ki nahi mili, chai pi ki coffee pi, kaun se hotel mein check in kar rahi hai, aur uske ghar walon ko phone bhi tap kar rahi hai, ladki ko phone bhi tap kar rahi hai, aur boyfriend ko jail mein kar do, aur isko Pradeep Sharma ko jail mein dal do, who was an IAS officer, matlab jo aadmi minute to minute information ek ladki ke liye mang raha hai ki batao wo ladki kahan ja rahi hai, kya kar rahi hai, wo minute to minute information dange ke liye nahi mangni chahiye kya? And he was not just the chief minister, he was also the home minister. So, SIT ki clear thi, clean chit to kitne logon ko mil jati hai, clean chit to, matlab ek tarah se Congress party ne maafi mang li, ki hum 84 dange ke liye maafi mangte hain, to bhai maafi mangte hain, to phir aap un logon ko ticket kyun de rahe the, jo dange ke responsible log the, aap unko ticket, kyunki halla machaya media ne, isliye aap backtrack kar gaye, warna aapne ticket de diya tha, to acha theek hai, maafi mangna paryapt hai kya? मतलब मैं कहता हूँ नरेंद्र मोदी ने अभी तक माफी नहीं मांगी, कांग्रेस ने माफी मांग ली, फर्क क्या है? पनिशमेंट तो 84 वाले भी किसी को नहीं मिला अभी तक, तो क्या माफी मांगना पर्याप्त है?
तो हमारे हिसाब से तो माफी मांगना भी पर्याप्त नहीं है. आपको कायदे से यू शुड टेक जस्टिस टू इट्स लॉजिकल कंक्लूजन. सो डोंट गेट मिसलेड बाय द क्लीन चिट गिवन बाय एन एसआईटी, बिकॉज क्लीन चिट वाज गिवन टू मनु शर्मा आल्सो बाय द लोअर कोर्ट. ऑल द 109 विटनेसेस टर्न्ड हॉस्टाइल एंड ही वाज गिवन अ क्लीन चिट. सो क्लीन चिट्स मैंने बहुत देखी हैं. क्लीन चिट पे भरोसा मत करिए. गो थ्रू दिस आर्टिकल एंड यू विल डिस्कवर दैट There are so many anomalies in that SIT. मतलब इसे SIT का प्रमुख कौन था आपको मालूम है? जो CBI राघवन जो CBI के प्रमुख रहे थे, वो already in a court of law he had submitted a false affidavit for which he was indicted. तो इतने महंगे कपड़े पहनने की? मतलब जय लड़का के पास जितने सैंडल्स हैं उतने पास इसके पास कुर्ते हैं, है ना? तो क्या समझ रहे हैं? इतने महंगे कपड़े पहनने की? चाय वाले का ड्रामा कर रहा है. और दूसरी चीज ये कि इस आदमी ने भगवान की कसम खाई थी 1990 में. ही वाज ऑन अडवाणी रथ. ही स्वोर इन द नेम ऑफ लॉर्ड राम. सौगंध राम की खाते हैं मंदिर वहीं बनाएंगे. ही वाज नॉट अ टूरिस्ट ऑन द रथ. ही वाज द मेन ऑर्गेनाइजर. ही स्टार्टेड फ्रॉम सोमनाथ ऑन द 25th of September 1990 एंड अडवाणी वाज अरेस्टेड ऑन द 22nd of October इन समस्तीपुर बिहार बाय लालू यादव एंड कुड नॉट एंटर यूपी. बट द रथ यात्रा मतलब notionally continued till the 30th of October and there was that partial demolition on 30th of October 1990. Modi was the main organizer of that Rath Yatra. So, जो सौगंध राम की खाते हैं मंदिर वहीं बनाएंगे वाली सौगंध थी, उस सौगंध का इंटीग्रल पार्ट तो नरेंद्र मोदी भी था. आज कह रहा है पहले शौचालय फिर देवालय. कह रहा है मतलब कहने का मतलब ये है कि जो आदमी भगवान की कसम तोड़ सकता है. अभी 1 फरवरी को मेरा जन्मदिन था तो मतलब मुझे जन्मदिन का तोहफा क्या मिला कि इंडियन एक्सप्रेस के पेज 1 पे बॉटम स्प्रेड पूरा 8 कॉलम की स्टोरी थी जो कि पिछले वाले पन्ने में भी कंटिन्यूड थी कि नरेंद्र मोदी जी की एक बाकायदा ब्याहता पत्नी है. उनका नाम है यशोदा बहन जी मोदी. एंड श्रीमती यशोदा बहन मोदी वॉज डिजर्टेड बाई नरेंद्र मोदी. आपका हमारा क्या सगा होगा सोच के देखिए. होश में रहिए. कभी कभी क्या होता है कि हम लोग किसी के मुंह में फंसते से हमने बोला ना धृतराष्ट्र है उसकी गलती क्या थी कि वो केवल आंख से अंधा नहीं था, वो मोह की वजह से भी पुत्र मोह की वजह से भी अंधा हो गया था. इस वजह से धृतराष्ट्र है वो मतलब स्लाइड डाउन करता चला गया और हम इतना डिजेनरेट कर गए कि मतलब दुर्योधन वाज एबल टू कमिट वन सिन आफ्टर अनदर इन द प्रेजेंस ऑफ धृतराष्ट्र इन द राजसभा. मतलब पूरा राजदरबार है, राजा साहब बैठे हुए हैं, धृतराष्ट्र पहला जो शाम भगवान श्री कृष्ण तो शांति दूत करके बाद में गए थे ना कि 5 गांव दे दो समझौता करा देंगे. उससे पहले शांति दूत गया था वो मतलब पुरोहित मतलब विराट नरेश के पुरोहित थे, राज पुरोहित थे. तो वो जब गए तो मतलब ये लोग बकवास करने लग गए, ये दुर्योधन और कर्ण सब बकवास शकुनी सब बकवास करने लग गए. तो उसने टिप्पणी की, उसने कहा कि महाराज ताजुब की बात है कि इस राज दरबार में बाकी सबको बोलने का अधिकारी केवल महाराज ही नहीं बोलते, मौक मुंह बैठे हुए हैं. तो देखिए होता क्या है कि जब हमारा डिजेनरेशन होता है तो हम कभी कभी मोहित हो जाते हैं. तो मोह मत करिए. नरेंद्र मोदी के अंदर क्वालिटीज हैं, देयर इज नो डाउट. नरेंद्र मोदी ने बिजली सड़क पानी दिया है गुजरात, देयर इज नो डाउट. नरेंद्र मोदी का सिस्टम बहुत ही मेटिकुलस है, ही इज अ वेरी गुड ऑर्गेनाइजर, देयर इज नो डाउट. नरेंद्र मोदी की 56 इंच की छाती है, देयर इज नो डाउट. लेकिन नरेंद्र मोदी की 62 इंच की तोड़ दी है. वो तोंद गरीब आदमियों के कम से कम 6 गरीब आदमी इतना खाना खाते हैं, वो उतना खाना अकेले खाने से पैदा होती है. वो चाय वाला नहीं है, झूठ बोल रहा है, और कभी भी नहीं था चाय वाला. एक रेस्टोरेंट था रेलवे स्टेशन के सामने, किराए पे लिया था साल भर 2 साल भर के लिए. उसमें काउंटर पे मैनेजर का काम करता था, पिताजी का रेस्टोरेंट था. ही वॉज नॉट सर्विंग चाय इन कुल्हड़ जैसे रेलवे स्टेशन पे सर्व करते हैं. ये ड्रामा है, ड्रामेबाजी है ये सारी की सारी. सो डोंट गेट स्वेड, डोंट गेट स्वेड बाय आइदर साइड. आई एम नॉट सेइंग मतलब जो क्वालिटीज हैं वो क्वालिटीज हैं, लेकिन या देखिए डेवलपमेंट का मतलब क्या? क्या हम भौतिक डेवलपमेंट से संतुष्ट हैं? अगर बिजली सड़क पानी को आप डेवलपमेंट कहते हैं और इतने से आप संतुष्ट हैं तो रावण ने तो सोने की लंका बना दी थी.
तो अमेरिका के पास तो आपसे ज्यादा अच्छा डेवलपमेंट है, बिजली सारा पानी उसके पास बहुत अच्छा बहुत पहले से है, तो डू यू वांट टू बिकम इन अमेरिका और यू वांट टू बिकम द यूएस, इज दैट योर रोल मॉडल? तो फिर वो संस्कार कहां गए जो मल्होत्रा जी बोल रहे थे, वो संस्कार कहां है फिर आपके अंदर? क्या डेवलपमेंट केवल भौतिक होता है कि मानसिक भी होता है और आध्यात्मिक भी होता है? गुड इवनिंग सर, माय नेम इज इसरार अहमद फारूकी. वेल थैंक यू फॉर द यूनिवर्स दैट यू हैव क्रिएटेड हियर. But I'm going to ask a very serious note that it's a very hypothetical question from according to me. That is, do we have to believe that politics or the politicians and media is the two sides of a same coin nowadays? As we have from the morning itself, we are going to be on the conclusion that our society or the country is full of corruption. And it's kind of a, like ethics and values are like they are going to be at a peak of their flame and all. So do we have to believe that they are the same side of the same coin, and the flame of the prosperity and करता है तो उसको मान लीजिए ब्यूरोक्रेट से दलाली करने से पैसा मिलता है तो वो वहाँ पे कोई मीडिया में दलाली कर लेगा. अगर राजनेता से दलाली करने से पैसा मिलता है वहाँ कर लेगा. जुडिशरी में दलाली करने का पैसा मिलता है तो वहां लेगा. तो ये इट इज नॉट कि कोई मीडिया और पॉलिटिक्स का कोई ये है मतलब नेक्सस है. ये तो बहुत पहले से ये नेक्सस एनएन वोरा कमेटी अपॉइंट हुई थी तो उसने तो बड़ा कम नेक्सस बताया था. अब ये जो नेक्सस देखिए एक्चुअली नेक्सस को देखना जरूरी नहीं है. देखना जरूरी इस बात फंडामेंटल अर्ज अबाउट एथिक्स वी हैव टू फॉलो दिस एथिक्स एंड स्पेशली इन द फील्ड ऑफ मीडिया. The problems we know that media is not following the ethical rules and regulations, but then what is the solution for all this? Very good, ठीक करेंगे तो बेहतर. दूसरे there should be an external mechanism by which you filter what is being shown. Unwritten conventions भी होते हैं और laid down conventions भी होते हैं. Like if you get that there are the, for instance the three terrestrial channels in the United States of America, ABC, CBS, NBC. अब जो FCC है जो उनका लाइसेंस देता है वो कुछ उनकी लेट डाउन नॉर्म्स हैं. आप अगर उस लेट डाउन नॉर्म से डिविएट करेंगे तो आपका लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा. अब इसने एक स्टोरी दिखाई वो स्टोरी झूठी साबित हुई तो वो चैनल सरकार ने एक महीने के लिए बंद कर दिया. ऑफिशियली द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग शट डाउन द टेलीकास्ट मतलब सस्पेंडेड द टेलीकास्ट ऑफ दैट चैनल फॉर वन फुल मंथ. तो मतलब एक्सटर्नल में गैलेक्सी के किसी भी स्टार के किसी भी प्लेनेट के किसी भी सैटेलाइट के किसी भी एटम के किसी भी इलेक्ट्रॉन या इसके बाहर जो गैलेक्सीज हैं एंड्रोमीडा कितनी रफ्तार से जा रही है तो आप कहीं बता ही नहीं सकती कि आप कहां जा रही हैं किस दिशा में जा रही हैं और कहां जा रही हैं. इसके बावजूद 10,000 करोड़ साल भी बीत जाएंगे तो भी चांद का जो मुकड़ा आपको दिखाई दे रहा है उसका एक माइक्रोमीटर ना इधर होता है ना इधर होता है. समझे आप जिस मालिक ने ये कायनात बनाई है उसके फैसले पर भरोसा करिए. उसका फैसला गलत नहीं होगा. सिर्फ अपना कर्म करिए ईमान से. एक बात अब आपका कर्म.